यह नासा का X-59 सुपरसोनिक जेट और नासा अपने 2 F-15 फाइटर जेट के साथ इसका पीछा करना चाहता है। पर क्यों? आइए समझते हैं। X-59 सुपरसोनिक जेट आवाज की स्पीड से भी तेज उड़ने के लिए बनाया गया है, वो भी बिना किसी सोनिक बूम के। आमतौर पर तेज विमानों के शोर की वजह से उन्हें जमीन के ऊपर उड़ने की अनुमति नहीं होती। नासा इसे बदलना चाहता है। उन्होंने X-59 को शांत रहने के लिए बनाया है। एक धमाके जैसी आवाज के बजाय ये सिर्फ एक सोनिक थंब पैदा करेगा जो कार का दरवाजा बंद होने जितनी धीमी आवाज होगी। इसे साबित करने के लिए नासा पुराने F-15 फाइटर जेट का इस्तेमाल कर रहा है जो गवाह की तरह काम करेंगे। इनका काम 60,000 फीट की ऊंचाई पर X-59 का पीछा करना है। ये जेट खास औजारों से लैस है जो हवा की आवाज सुनेंगे और शोर को मापेंगे।